बदलते मौसम में अगर आप भी खांसी जुकाम से परेशान हैं तो बिल्कुल सही जगह आए हैं। आज मैं आपके साथ एक ऐसा काढ़ा शेयर कर रही हूँ जो कि बहुत ज़्यादा असरदार है। अब आप बोलेंगे कि काढ़ा तो हमने बहुत बार पिया है, पर ये जो काढ़ा है ये वैसा काढ़ा नहीं है, एकदम नए तरह का काढ़ा है जो आपने अभी तक ट्राई नहीं किया होगा। बहुत ही ज़्यादा असरदार है। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा, गीता की न्यू रेसिपीज हिंदी में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, दूसरों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने 1 इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया है। बहुत ज़्यादा अदरक का इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमें सूट नहीं करता है, गर्म हो जाता है। तो ज़्यादा गर्मी ना करें, इसलिए हम छोटा ही टुकड़ा यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं। थोड़ी सी काली मिर्च लेंगे, हाफ टी स्पून के करीब मैंने लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। 10-12 दाने होंगे काली मिर्च के, तो बहुत ज़्यादा नहीं लेंगे। और इतने में जो काढ़ा बनेगा ना वो हम 2 दिन के लिए बनाएंगे, एक टाइम का काढ़ा नहीं बन रहा है, तो इसलिए ज़्यादा गर्म नहीं करेगा। एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा मैंने इसमें लिया है। दालचीनी बहुत ही अच्छी होती है खांसी जुकाम के लिए, इम्यूनिटी बूस्टर होती है। सिर्फ खांसी जुकाम के लिए ही नहीं, बहुत सारी बीमारियों से बचाती है। तो हरी इलायची मैंने यहाँ पे ली है ताकि ये जो काढ़ा है ना बिल्कुल भी एसिडिटी ना करे और हमारा जो डाइजेशन है वो भी इम्प्रूव हो। तो हरी इलायची डालने के बाद जो नेक्स्ट चीज़ मैं डाल रही हूँ इसमें 2 लौंग। अब लौंग भी थोड़ी गर्म होती है, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, सिर्फ 2 लौंग मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ इस पूरे काढ़े में। तो लौंग जो होती है खांसी जुकाम के लिए बहुत अच्छी होती है और बहुत सारी बीमारियों के लिए अच्छी होती है, दांत के लिए बहुत अच्छी होती है। अब जो नेक्स्ट चीज़ मैंने यहाँ पे ली है पीपली। पीपली आपको किसी भी किराने स्टोर पे मिल जाएगी और ये बलगम के लिए बहुत ही अच्छी होती है। जिन लोगों को ना बलगम रहता है, नज़ला रहता है, जल्दी ठीक नहीं हो रहा है, उनके लिए बहुत अच्छी रहती है। इसे भी मैं ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं इस्तेमाल करूँगी, सिर्फ 2 पीस में यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। तो हम कोई भी ज़्यादा गर्म मसाले का इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं मैम हमें एसिडिटी हो जाती है, हमें सूट नहीं करता है। तो यहाँ पे जो एक चीज़ मैं और इसमें डाल रही हूँ वो है अजवाइन। अजवाइन भी बहुत अच्छी होती है डाइजेशन के लिए। तो इस काढ़े को पीने के बाद आपको कोई एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, इस बात की गारंटी है। अब अगर छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे अदरक और काली मिर्च को स्किप करके आपको ये लेना है जायफल। और जायफल को आपको कद्दूकस करके सिर्फ आधी चुटकी डालना है क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं ना जो काली मिर्च और अदरक का टेस्ट पसंद नहीं करते हैं, तो उनके लिए जायफल बहुत ही अच्छा रहता है। तो बहुत सारे लोग पूछते हैं कि मैम छोटे बच्चे हैं तो कैसे दें। तो आपको यहाँ पे अदरक और काली मिर्च को हटा के उसकी जगह हल्का सा आधी चुटकी जायफल का पाउडर डाल सकते हैं या फिर इसे हल्का सा बारीक बारीक कद्दूकस करके डाल सकते हैं, सिर्फ आधी चुटकी, क्योंकि बहुत गर्म होता है। अब सारी चीज़ों को हम इस तरह से मोटा मोटा रफली कूट लेंगे और इस काढ़े को सिर्फ आपको 1 साल से ऊपर के बच्चे को देना है, इससे छोटे बच्चे को नहीं देना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे सारी चीज़ें कूट के मैंने अलग कर ली है। अब नेक्स्ट चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है मुलेठी। मुलेठी गले के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। कितना भी बलगम है, गले में खराश है, सब आपकी दूर हो जाएगी। और जो सिंगर्स होते हैं, जो गायक होते हैं, वो मुलेठी चूसते हैं। क्यों? क्योंकि उससे उनकी आवाज़ सुरीली हो जाती है। तो यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा मुलेठी का इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ 1 डंडी में इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो हाफ टी स्पून करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है। ये सारी चीज़ें गर्म होती हैं, इसलिए मैं बहुत कम क्वांटिटी में इस्तेमाल कर रही हूँ। मुलेठी को इस तरह से मैं यहाँ पे ना साबुत वाली ले रही हूँ। क्या होता है, पाउडर में हमें कई बार नहीं पता होता है कि मिलावट है या नहीं, तो इस तरह से लेंगे तो हमें पता है कि हाँ बढ़िया चीज़ है, कोई मिलावट नहीं है। तो इसे मैंने इस तरह से मोटा मोटा रफली कूट लिया है, इसे भी मैं साइड में रख देती हूँ। अब यहाँ पे मैंने एक पैन रखा है चाय वाला और इसके अंदर मैं 2 बड़े गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। आप किसी भी बर्तन से कर सकते हैं। 2 गिलास पानी ऐड कर रही हूँ, आधा लीटर मान सकते हैं कि आधा लीटर मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। अभी तक गैस को ऑन नहीं किया था, गैस ऑन कर देंगे और पानी में उबाल आने देंगे, उसके बाद ही हम सारी चीज़ें इसमें डालेंगे। तो पानी काफ़ी तेज़ यहाँ पे गर्म हो गया है, हल्का हल्का उबाल आना शुरू हो गया। अब ये जो सारी चीज़ें हमने कूट के रखी थी वो इसके अंदर ऐड कर देंगे।
यहाँ पे हमें पानी को पकने देना है ताकि जितनी भी चीज़ें हमने इसके अंदर डाली हैं सबका जो फ्लेवर है वो पानी के अंदर आ जाए। गैस को मैंने यहाँ पे हाई पे रखा हुआ है और धीरे धीरे आप देखेंगे इसमें काफ़ी अच्छा सा उबाल आना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे इसमें काफ़ी अच्छा सा उबाल आना शुरू हो गया है। अब इसमें मैं हाफ़ टी स्पून हल्दी डाल रही हूँ। हल्दी एंटीसेप्टिक एंटीबायोटिक होती है, आपके गले में जो जख्म हो जाता है खांसते खांसते उसे दूर करती है और जो बैक्टीरिया आपके गले में है उसे मारने में भी मदद करती है। अब इसके अंदर मैं ये मुलेठी ऐड करने वाली हूँ जो कि आपके बलगम को दूर करेगी। आपका जो गला ख़राब रहता है, गला जाम रहता है, उसे ये क्लियर करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। तो इसको पूरा हमें अच्छे से उबलने देना है ताकि जितनी भी चीज़ें हमने इसके अंदर डाली हैं सबके फ्लेवर इस पानी के अंदर आ जाएं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ सेंधा नमक हाफ़ टी स्पून। सेंधा नमक जो होता है वो भी आपने सुना होगा, हम गरारे करते हैं नमक के पानी से तो गला ठीक हो जाता है। सेम इसी तरीके से हम इस काढ़े में भी नमक ऐड कर रहे हैं जिससे कि हमारे जो गले की खराश है, गला जो है वो एकदम क्लियर हो जाए। नमक बहुत ज़्यादा मदद करता है गले को ठीक करने में। अब मैं इसमें छोटा सा गुड़ का टुकड़ा डाल रही हूँ इसे मीठा करने के लिए, क्योंकि अगर सिंपल पियेंगे तो बहुत सारे लोगों को नहीं पसंद आएगा, हो सकता है इसका टेस्ट आपको ना अच्छा लगे। तो अगर आप चाहें तो इस तरह से गुड़ डाल सकते हैं और गुड़ डालने पे इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है। और जो लोग डाइट कॉन्शियस हैं, चीनी नहीं खाते हैं, तो वो लोग इसे इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं और बिना गुड़ के भी पीना चाहें तो कोई दिक्कत नहीं, पी सकते हैं। तो यहाँ पे जिसके मैंने काफ़ी अच्छे से उबाल लिया था आधा होने तक, जब 1 गिलास पानी रह जाए ना इतना उबाल के कर लीजिए, गाढ़ा कर लीजिए। अब यहाँ पे मैंने गैस बंद करके अब इसे छान लिया है। सारी चीज़ें जो है ना उसका जो अर्क है वो इस पानी में आ चुका है। तो अब ये जो काढ़ा है हमारा बिल्कुल रेडी है। इसे कैसे लेना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो इसे आपको गरम गरम ही लेना है और ये 2 दिन की खुराक है। एक दिन में इसे नहीं पीना है कि जल्दी जल्दी लाओ आज ही ख़त्म कर दे, तो ऐसा नहीं करना है। जैसे मैंने कप लिया है इस तरह से कप लीजिएगा और कप में इसे आपको पीना है। 1 कप एक दिन में 2 बार पीना है, तो ये 4 कप होगा, आपका 2 दिन आराम से चल जाएगा। तो इस तरह से पीजिएगा। बहुत ज़्यादा पीते हैं ना आप लोग तो एसिडिटी हो जाती है, तो क्योंकि इसमें गर्म चीज़ें तो ज़्यादा नहीं पीना, सिर्फ 1 कप पीना है। तो एक दिन में 2 बार पीजिए, 2 दिन में आपका ये पूरा ख़त्म हो जाएगा। और जब भी पिए इसे तेज़ गर्म करके पीना है, थोड़ा गर्म करके पियेंगे ना तभी ये असरदार होगा। और जो छोटे बच्चे हैं उन्हें आप 1/4 कप दे सकते हैं, थोड़े बड़े बच्चे हैं तो आधा कप भी दे सकते हैं। तो इस तरह से इसे पी के देखिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और इस अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर